स्वागत है आपका बरेली देहात न्यूज़ चैनल। मैं हूं आरपी वर्मा, आप देख रहे हैं बरेली देहात न्यूज़ चैनल। इस वक्त हम मौजूद हैं गढ़मुक्तेश्वर धाम के ब्रज घाट पर और हमारे साथ हैं गाज़ियाबाद के भैया जो कि बहुत ही अच्छा गाते हैं। आइए हम सीधी आपको जो भैया गाते हैं उसकी सीधी तस्वीरें आपको और एक भजन भी आपको भैया के माध्यम सुनवाते हैं। क्या नाम है भैया आपका? मेरा नाम पवन कुमार भैया, जी। मैं गाज़ियाबाद से आया हूँ और यहाँ ब्रज घाट पे काफ़ी अच्छा लगा कि हमारे भैया जी एक्सपायर हो चुके हैं आज। शनि राज भैया नाम है उनका, गाज़ियाबाद से वो भी। आज बड़ा दुख हो रहा है, बस उनकी याद में थोड़ा सा कोई भजन गाने चाहते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है बस। गंगा मैया में जब तक ये पानी रहे, मेरे सजना तेरी जिंदगानी रहे, जिंदगानी रहे मैया हो गंगा मैया, मैया हो गंगा मैया, हो गंगा मैया में जब तक ये पानी रहे, मेरे सजना तेरी जिंदगानी रहे, जिंदगानी रहे मैया हो गंगा मैया, मैया बोल गंगे मैया की जय। बहुत सुंदर। देखिए भैया की आवाज़ बहुत सुंदर है और आज भैया दुखी घड़ी में ब्रज घाट पर आए हैं और आगे भी हम भैया से मिलेंगे। देखते रहिए बरेली देहात में।